is another example regarding SWOT matrix and how you take advantage of SWOT matrix strengths, weaknesses, opportunities, and threats to make your strategies. And those strategies were what? Those strategies were SO strategies, strength opportunity strategies, weakness opportunity strategies, strengths and threat strategies, and weakness and threat strategies. So just to remind you again, this is from the book Strategic Management by Fred R. David, and the page number is 213, the figure is 6-3, and this is a SWOT matrix for a retail computer store. So aap dekhein, jaise humne pehle example mein dekha tha, you have a blank box over here, right? Then we have strengths and weaknesses, then we have opportunities. After this, we will make strength and opportunities comparison to make SO strategies and WO strategies. Okay, so strengths. In case of computer retail store, what are strengths in this example? Inventory turnover is up to 5.8 to 6.7. Inventory turnover increase hua ji 5.8 se 6.7 pe. Average customer purchase is up from $97 to $128. Employee morale is excellent, right? Employee morale is excellent. This is strength. In store promotions, 20% increase in sales. Promotions ki wajah se 20% increase hui hai sales. Newspaper advertising expenditures down 10%. It means again this is your strength. Okay, revenues from repairs/service in store up 16%. In store technical support person have MIS degree, Management Information System degree. So in store you have a person who has technical degree, which is your strength. Store debt to total asset ratio down 34%. So your business student debt to total asset ratio is down 34%, which is positive for your company. Now let's move to opportunities. Opportunities what? Now those were strengths. Now opportunities are what? Population population of the city growing 10%. This is opportunity. Rival computer stores opening 1 mile away. Vehicle traffic passing store up 12%. Vendor average six new products per year. Senior citizens use of computers up 8%. Small business growth in the area up 10%. Desire for websites up 18% by retailers, and desire for website up 12% by small firms. ओके अब आप ये देखें कि आपकी स्ट्रेंथ थी कि आपके टर्नओवर इंक्रीज हो रहा है, एवरेज कस्टमर परचेज इंक्रीज हो गई है, आपके एम्प्लॉयज का मोरल हाई है, आपकी प्रमोशन से जब आप स्टोर में प्रमोशन लगाते हैं तो आपकी 20% इंक्रीज सेल्स इंक्रीज हो जाती हैं, न्यूज़पेपर एडवर्टाइजमेंट के एक्सपेंडिचर कम हुए हैं, रेवेन्यू फ्रॉम रिपेयर सर्विस इन स्टोर अप 16%, इन स्टोर टेक्निकल सपोर्ट जो आपका पर्सन है वो ही इज विद एमआईएस डिग्री, एंड आपकी टोटल डेट टू टोटल एसेट रेशियो जो है वो भी कम हुई है. अब दूसरी तरफ आपकी अपॉर्चुनिटीज में दोबारा से उसको उर्दू में बता देता हूँ. आपकी सिटी की पॉपुलेशन जो है वो ग्रो कर रही है बाय 10%, मीन्स
ज्यादातर लोग इस सिटी में मूव कर रहे हैं। आपके रिटेल राइवल कंप्यूटर स्टोर जो है वो 1 मील दूर ओपन हो रहा है। व्हीकल ट्रैफिक पासिंग पासिंग स्टोर अब 12%। ज्यादातर जो ट्रैफिक है वो आपके स्टोर के करीब से गुजर रही है, और इट्स इंक्रीज बाय 12%। वेंडर एवरेज सिक्स न्यू वेंडर्स एवरेज सिक्स न्यू प्रोडक्ट्स पर ईयर। सीनियर सिटीजन्स जो है वो उनका यूज 8% इंक्रीज हुआ है कंप्यूटर्स की तरफ। स्मॉल बिजनेसेस ग्रोथ इन द एरिया 10% है। इसी तरह वेबसाइट्स जो है वो 18% डिजायर उसकी बढ़ी है, और डिजायर ऑफ वेबसाइट अब 12% बाय स्मॉल फॉर्म। एंड यू आर अ कंप्यूटर स्टोर, सो व्हाट इज योर स्ट्रेंथ अपॉर्चुनिटी स्ट्रेटेजी? अब मैं इसको थोड़ा सा जूम कम करता हूं ताकि आपको दोनों इकट्ठी नजर आ सके। आप देखें, एक तरफ स्ट्रेंथ्स हैं, एक तरफ अपॉर्चुनिटी। आप इस पेज को जरा गौर करें कि एग्जैक्ट वो जो आपने स्मॉल टेबल थोड़ी देर पहले देखा था उसी तरह स्ट्रेंथ्स और अपॉर्चुनिटीज हैं, और उनकी बेस पे आप रेडी कर रहे हो एसओ स्ट्रेटजीज को। ये एसओ स्ट्रेटजीज हैं, राइट? अब मैं इसको दोबारा जूम इन करता हूं ताकि आप उसको देख सकें। ओहो, ओके, बिकॉज दिस इज अ पीडीएफ फाइल, सो ओके। एसओ स्ट्रेटजीज जी, अब आपने अपॉर्चुनिटीज भी देखी और स्ट्रेंथ्स भी देखी। अगर आप अपॉर्चुनिटीज और स्ट्रेंथ्स की बेस पे जो स्ट्रेटजीज इस कंपनी ने बनाई, इस कंप्यूटर रिटेल स्टोर ने बनाई, उसको ऑब्जर्व करें तो दे एडेड 4 न्यू इन स्टोर प्रमोशंस मंथली, राइट? अब ये इन्होंने स्ट्रेंथ 4 और अपॉर्चुनिटी 3 को मद्देनजर रखते हुए डिजाइन किए। अब स्ट्रेंथ 4 क्या थी, जरा गौर कीजिएगा। स्ट्रेंथ 4 वॉज इन स्टोर प्रमोशन 20% इंक्रीज इन सेल्स, राइट? एंड द थ्री वॉज अपॉर्चुनिटी 3 वॉज वॉट? अपॉर्चुनिटी 3 वॉज राइवल कंप्यूटर स्टोर ओपनिंग, सॉरी, व्हीकल ट्रैफिक पासिंग स्टोर अप 12%। सो इसकी बेस पे व्हाट दे डिसाइडेड, इसकी बेस पे दे डिसाइडेड टू ऐड 4 न्यू इन स्टोर प्रमोशन ऑन मंथली बेसिस। इसी तरह आप उनकी सेकेंड स्ट्रेटेजी देखें तो दे एडेड 2 न्यू रिपेयर स्लैश सर्विस पर्सन। अब स्ट्रेटेजी नंबर सिक्स वॉज वॉट, सॉरी, स्ट्रेंथ नंबर सिक्स वॉज वॉट? रेवेन्यू फ्रॉम रिपेयर स्लैश सर्विस इन स्टोर अप 16%। स्ट्रेंथ वॉज वॉट? स्ट्रेंथ वॉज देयर रेवेन्यू फ्रॉम द रिपेयर स्लैश सर्विस इन स्टोर वॉज इंक्रीजिंग अप टू 16%। एंड अपॉर्चुनिटी 5 वॉज वॉट? सीनियर सिटीजन यूज द कंप्यूटर अप 6%, 8%। सो इन दोनों के बेस पे व्हाट दे डिड, दे डेवलप देयर स्ट्रेटजी टू ऐड 2 न्यू रिपेयर स्लैश सर्विस पर्सन, क्योंकि आपके सीनियर सिटीजन की सेल इंक्रीज हो रही है, उनका इंटरेस्ट बढ़ रहा है, दे आर मोर टूवर्ड्स कंप्यूटर, और आपका रेवेन्यू सर्विस से ऑलरेडी इंक्रीज कर चुका है। अब क्योंकि वो इंक्रीज कर रहा है, आपका रेवेन्यू उससे इंक्रीज कर रहा है, आपके लोगों का कंप्यूटर यूज करना बढ़ रहा है, तो उसका मतलब है कि आपकी सर्विस जो रिपेयर है उसकी डिमांड बढ़ेगी। सो दे एडेड 2 न्यू पर्सन इन दैट डिपार्टमेंट। अब आप इनकी थर्ड स्ट्रेटेजी देखें तो दैट इज सेंड फ्लायर टू ऑल सीनियर्स ओवर एज ऑफ 55। अगेन अगेन द रीजन इज वॉट? अगेन
अपॉर्चुनिटी नंबर फाइव, अपॉर्चुनिटी नंबर फाइव वॉज वॉट, सीनियर सिटीजन यूज यूज ऑफ कंप्यूटर्स अप 8%, दिस इज देयर. देन योर स्ट्रेंथ वॉज वॉट, न्यूज पेपर एडवर्टीजिंग एक्सपेंडिचर डाउन 10%. तो इसलिए आपने क्या किया है, आपने फ्लायर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं सीनियर सिटीजन की प्लेसेस पे. अब हम आते हैं स्ट्रेंथ, क्योंकि हम डिस्कस कर चुके हैं, इसीलिए मैं स्ट्रेंथ वर्सेस थ्रेट्स पे आ रहा हूं. थ्रेट्स क्या है जी? थ्रेट्स है बेस्ट बाय ओपनिंग न्यू स्टोर इन वन ईयर नियर बाय. बेस्ट बाय इज अ रिटेल स्टोर, राइट? अब बेस्ट बाय वाले अपना नया स्टोर आपके नजदीक एक साल में ओपन करने वाले हैं. सो दिस इज न्यू थ्रेट फॉर यू. लोकल यूनिवर्सिटी ऑफर्स कंप्यूटर रिपेयर. जो लोकल यूनिवर्सिटी है उसने अपना कंप्यूटर रिपेयर शॉप या अपने कंप्यूटर रिपेयर सेंटर लॉन्च कर दिया है. न्यू बाईपास हाईवे 34 इन वन ईयर विल डाइवर्ट ट्रैफिक. आपकी जो आपको एक अपॉर्चुनिटी थी कि ट्रैफिक आपके पास से गुजर रही है, वहीं एक थ्रेट भी आ रहा है कि एक साल में एक न्यू बाईपास ओपन हो रहा है, जिसकी वजह से जितनी ट्रैफिक होगी वो आपकी शॉप को, आपके रिटेल स्टोर को क्रॉस कर जाएगी ऑलरेडी, और आपके पास आप जो ट्रैफिक है वो आपके पास से नहीं गुजरेगी. न्यू मॉल बीइंग बिल्ट नियर बाय. इसी तरह गैस प्राइसेस अप 14%, वेंडर रेजिंग प्राइसेस 8%. आपके वेंडर जो है वो प्राइसेस इंक्रीज कर रहे हैं. अच्छा, अगर आप ये थ्रेट्स देखें तो आपको लाहौर इज बेस्ट एग्जांपल फॉर यू. आप देखें आपके इर्द गिर्द ड्यूरिंग लास्ट 4 years और ड्यूरिंग लास्ट पॉलिटिकल गवर्नमेंट, लाहौर में बहुत ज्यादा आपको डेवलपमेंट का काम होता हुआ नजर आया था. अब उस डेवलपमेंट के काम में यू कैन सी कि आप जहां पे आपको जहां कोई फ्लाईओवर बन जाता था, तो उसके जो पहले जहां पे नीचे बहुत ज्यादा ट्रैफिक होती थी वो सारी की सारी फ्लाईओवर से उसको क्रॉस कर जाती थी, तो उसके नीचे एग्जैक्ट नीचे जो शॉप्स हैं उनका बिजनेस इफेक्ट होता था. सो दिस इज दैट थ्रेट. एंड अब आपको अंडरस्टैंड करने में शायद थोड़ा सा आप उसको रिलेट कर पाए. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ये मुस्लिम टाउन मोड को देख लें, फिरोजपुर रोड पे, तो मुस्लिम टाउन मोड के जो नीचे सारी शॉप्स हैं उनका बिजनेस काफी इफेक्ट हुआ बिकॉज ऑफ दैट फ्लाईओवर. आप देखें उस फ्लाईओवर के एग्जैक्ट नीचे एक प्लाजा बना हुआ है. वो प्लाजा अभी तक सक्सेसफुल नहीं हो सका, जिसकी स्पेशल रीजन ही यही है, बिकॉज ऑफ दैट फ्लाईओवर. एंड दैट वॉज मेड एंड दैट वॉज इन प्रोसेस बिफोर दैट फ्लाईओवर. अच्छा, अब आपने स्ट्रेंथ्स भी देखी हैं और ये इनके थ्रेट्स भी देखे. आप देखें ST strategies, strength threat strategies, क्या की इस कंपनी ने. They hire 2 more repair person and market these new services. अब देखें strengths, जो उनकी पहले strengths थी, strength 6 and 7, कि उनकी सर्विस और रिपेयर जो थी वो इंक्रीज हो रही थी, और इसी तरह उनकी जो strength 7 थी उसको भी हम दोबारा से देख लेते हैं. Strength 7 was what? In store technical support person have MIS degree. जो उनकी स्ट्रेंथ थी कि उनके पास टेक्निकल लोग हैं, उन्होंने उसको मार्केट करने का डिसीजन दिया, ठीक है, ताकि जो न्यू स्टोर उनके उनके करीब ओपन होने वाला है एक साल में, उससे पहले ही वो अपने आप अपनी उस स्ट्रेंथ को इतना मार्केट कर चुके हों कि लोग उसे याद रख लें. इसी तरह उन्होंने क्या किया, दे परचेज अ लैंड टू बिल्ड न्यू स्टोर. ये किस लिए? लुक एट थ्रेट नंबर 3, न्यू बाईपास ओपन हो रहा है, ठीक है, तो जो उसको क्रॉस कर लेगा, जब उसको क्रॉस कर लेगा तो दे विल नीड अ न्यू स्टोर, राइट? सो यस, असदक तनवीर, यू वॉन्ट टू आस्क सम क्वेश्चन? असदक, यू रेज योर हैंड, कैन यू प्लीज Tell me what is the question, or you can wait for the end. Sorry sir, गलती से हो गया. Sir, अस्तक wait कर रहे हैं. Okay, fine. आ गए हैं.
ओके जी, अब नाउ यू ऑल में प्लीज म्यूट द माइक्स. ओके, एसटी स्ट्रेटजी नंबर थर्ड, रेज आउट ऑफ स्टोर सर्विस कॉल्स फ्रॉम $60 to $80. देखें इन्होंने क्या किया है, रेज आउट ऑफ स्टोर सर्विस कॉल्स फ्रॉम $60 to $80. ये अब एक और ये किस बेस पे है, थ्रेट नंबर फाइव, वेंडर रेजिंग सॉरी गैस प्राइसेस अप 14%. अब क्योंकि गैस प्राइसेस इंक्रीज हुई हैं, तो इन्होंने अपनी प्राइस बढ़ा दिया है. द रीजन फॉर प्राइस इंक्रीज इज गैस प्राइस, बिकॉज जब आप घर तक किसी के आप सर्विस देने के लिए उनके घर तक जा रहे हैं तो आपका फ्यूल एक्सपेंस है, एंड दैट फ्यूल एक्सपेंस इज योर गैस एक्सपेंस. तो उसको उस बेस पे उन्होंने इंक्रीज कर दिया. नाउ लेट्स टॉक अबाउट वीकनेस, राइट? वीकनेस ऑफ अ रिटेल कंप्यूटर स्टोर, दैट एग्जांपल वी वर डिस्कसिंग. सॉफ्टवेयर रेवेन्यूज इन स्टोर डाउन 12%, राइट? लोकेशन ऑफ द स्टोर हर्ट बाय न्यू हाईवे 34. ये वही है जो आपको पहले थ्रेट में भी हमने डिस्कस किया. इसी तरह कारपेट एंड पेंट इन स्टोर इज इन डिसरिपेयर. बाथरूम इन स्टोर नीड्स रिफर्बिशिंग. टोटल स्टोर रेवेन्यू डाउन 8%. अब देखें आपकी स्ट्रेंथ क्या थी कि आपका रिपेयर सर्विस इन स्टोर अप 16%, लेकिन टोटल रेवेन्यू आपका डाउन हो रहा है बाय 8%. स्टोर हैज नो वेबसाइट. आप कंप्यूटर सेंटर हैं और आपकी कोई वेबसाइट नहीं है. सप्लायर ऑन टाइम डिलीवरी अप टू 2.4 days. कस्टमर चेकआउट प्रोसेस टू स्लो. एंड रेवेन्यूज पर एम्प्लॉय अप 19%. यानी आपका एम्प्लॉय एक्सपेंस बढ़ा है. सो दैट्स वाई इट्स अ वीकनेस. अब आप अपॉर्चुनिटीज, अब देखें ये आपने पहले अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. अब आपके लिए कितना आसान होगा इसको करना, इसीलिए मैं कह रहा था कि वी नीड ओनली 5-7 मिनट्स. आप देखें आपकी अपॉर्चुनिटीज के साथ अब आप कंपैरिजन करेंगे किसका, वीकनेसेस का. सो दैट विल बी योर डब्ल्यू ओ स्ट्रेटेजी. अब देखें परचेज लैंड टू बिल्ड न्यू स्टोर, ये आपने पहले स्ट्रेटेजी में भी आप डिफाइन कर सके हैं, एसटी स्ट्रेटेजी में भी कर चुके हैं. तो ये आपकी डब्ल्यूओ स्ट्रेटेजी भी है, बेस्ड ऑन व्हाट, वीकनेस टू वाज व्हाट जेंटलमैन, लोकेशन ऑफ स्टोर हर्ट बाय न्यू हाईवे 34. ठीक है, और आपके पास अपॉर्चुनिटी क्या है, अपॉर्चुनिटी नंबर टू इज राइवल कंप्यूटर स्टोर इज ओपनिंग. सो व्हाट यू नीड इज टू, यू आर इन नीड टू लॉन्च अ न्यू स्टोर एज वेल. सो यू आर परचेजिंग अ लैंड टू बिल्ड अ न्यू स्टोर. वेयर इट इज, ओके दिस इज माई पेन. ओके, इंस्टॉल न्यू कारपेट पेंट स्लैश बाथ. ये जो आपकी एक ऊपर वीकनेस शो हुई थी कि आपके पास आपके न्यू कारपेट स्लैश पेंट की जरूरत है और बाथ की रिफर्बिशमेंट की जरूरत है, तो आपकी अपॉर्चुनिटी क्या है कि आपकी पॉपुलेशन की सिटी की पॉपुलेशन भी ग्रो कर रही है. तो इसलिए द स्ट्रेटेजी इज कि आप न्यू बाथ इंस्टॉल करें और न्यू कारपेट स्लैश पेंट करें. न्यू कारपेट इंस्टॉल करें और न्यू पेंट करें. अब वेबसाइट सर्विसेज बाय 50%. अब ये क्या है जी, आपकी वीकनेस नंबर 6 थी कि आपकी स्टोर की अपनी कोई वेबसाइट नहीं है. ठीक है, और आपको आपकी अपॉर्चुनिटी नंबर 7 क्या है, डिजायर फॉर वेबसाइट अप 18%. अब आपकी डिमांड भी है कि आपके पास वेबसाइट होनी चाहिए. ठीक है, तो इसलिए आपके लिए आपकी स्ट्रेटेजी क्या है, आपकी नेक्स्ट स्ट्रेटेजी ये है, अप वेबसाइट सर्विसेज बाय 50%, उसको ऐड कर लें. लॉन्च मेल आउट टू ऑल रिटेलर्स
इन द सिटी। आपकी वीकनेस नंबर फाइव क्या आई थी जी? वीकनेस नंबर फाइव ये थी जी, टोटल स्टोर रेवेन्यू डाउन 8%। अब टोटल स्टोर का रेवेन्यू डाउन हुआ है 8%, ठीक है, लेकिन साथ ही आपके पास अपॉर्चुनिटी नंबर 7 है कि डिजायर फॉर द वेबसाइट अप 18%। तो इसलिए आपने लॉन्च मेल आउट टू ऑल रिटेलर्स इन द सिटी, आपने कुछ और स्ट्रेटेजी डेवलप कर ली उसको कैटर करने के लिए। सो अगेन मैं इसको पूरे को एक दफा दोबारा से आपको सिर्फ समराइज कर देता हूं कि स्वॉट एनालिसिस फॉर अ रिटेल कंप्यूटर स्टोर, व्हाट यू डिड, यू स्टडीड स्ट्रेंथ्स, यू स्टडीड वीकनेसेस। आपने एनालाइज की कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपकी वीकनेसेस क्या हैं, आपने एनालाइज किया आपकी अपॉर्चुनिटीज क्या हैं, आपकी थ्रेट्स क्या हैं, आपने इन सबको लिस्ट डाउन किया, आपने स्ट्रेंथ्स का कंपैरिजन किया अपॉर्चुनिटीज के साथ और एसओ स्ट्रेटजीज डेवलप की। इसी तरह आपने स्ट्रेंथ्स का कंपैरिजन किया थ्रेट्स के साथ और एसटी स्ट्रेटजीज डेवलप की। इसी तरह आपने वीकनेसेस का कंपैरिजन किया अपॉर्चुनिटीज के साथ और डब्ल्यूओ स्ट्रेटजीज डेवलप की। इसी तरह आप स्ट्रेंथ्स का कंपैरिजन, वीकनेसेस का कंपैरिजन अब करेंगे थ्रेट्स के साथ और आप डब्ल्यूटी स्ट्रेटजीज डेवलप करेंगे। नाउ दैट इज व्हाट आपने आपने कहा जी हायर टू न्यू कैशियर्स, क्यों? क्योंकि क्योंकि आपका आपके पास थ्रेट है कि न्यू स्टोर भी ओपन हो रहा है, ठीक है, और आपका न्यू मॉल भी ओपन हो रहा है और आपके पास लोग भी आ रहे हैं, इसलिए आपने इसमें आपने न्यू कैशियर्स वो कर दिया। आपकी स्ट्रेंथ वीकनेस नंबर 8 क्या थी जी? कस्टमर चेकआउट प्रोसेस यानी जब कोई कस्टमर आ जाता है तो उसका चेकआउट प्रोसेस बहुत स्लो है, तो उसको कैटर करने के लिए आपने क्या किया? यू हायर्ड टू न्यू कैशियर्स, ठीक है। अब आपकी वीकनेस नंबर थ्री आपकी क्या थी जी? वीकनेस नंबर थ्री आपकी थी कारपेट एंड पेंट इन स्टोर नीड रिपेयर, नीड न्यू मे बी, ठीक है। और वीकनेस नंबर 4 क्या थी? कि आपका बाथरूम को इंस्टॉल होना था, जो कि आपने ऊपर भी यूज किया है। इसमें आपने क्या किया जी? इंस्टॉल न्यू कारपेट / पेंट एंड बाथ। सो दिस इज योर डब्ल्यूटी स्ट्रेटेजी। सो नाउ यू अंडरस्टैंड कि आपने स्वॉट में आप क्या करते हैं, स्वॉट में आप कंपैरिजन कर रहे होते हैं किसका, स्ट्रेंथ्स का अपॉर्चुनिटीज के साथ आप कंपैरिजन कर रहे होते हैं, स्ट्रेंथ्स का वीकनेसेस के साथ, स्ट्रेंथ्स का थ्रेट्स के साथ, इसी तरह आप कंपैरिजन कर रहे होते हैं स्ट्रेंथ का आप कंपैरिजन कर रहे होते हैं वीकनेसेस का थ्रेट्स के साथ और वीकनेसेस का अपॉर्चुनिटीज के साथ। अब मैं आपको दोबारा पिछली स्लाइड पे वापस लेके जाता हूं जिसमें हमने ये स्लाइड आप देखिएगा जरा कि अब आप इसको उस पूरे कंपैरिजन में देखें कि इसी मॉडल पे हमने वो एग्जांपल की है। नाउ लेट्स मूव टू लास्ट स्लाइड। नाउ व्हाट आर द लिमिटेशंस विद स्वॉट मैट्रिक्स? यस, ये सब कुछ जो हमने किया है इसकी लिमिटेशंस भी हैं। स्वॉट डज नॉट शो हाउ टू अचीव अ कंपेटिटिव एडवांटेज। यस, देखें स्वॉट में आप स्ट्रेंथ्स का कंपैरिजन कर रहे हैं अपॉर्चुनिटीज के साथ और थ्रेट्स के साथ, वीकनेसेस का कंपैरिजन कर रहे हैं अपॉर्चुनिटीज के साथ और थ्रेट्स के साथ, ठीक है। तो ये आपको ये नहीं बता रहा होता कि आप कंपेटिटिव एडवांटेज अचीव कर रहे हैं या नहीं कर रहे। इट प्रोवाइड्स समटाइम्स इट प्रोवाइड्स स्टैटिक असेसमेंट एंड दैट इज इन स्पेसिफिक टाइम एंड इट मे लीड द फर्म टू ओवर एम्फसाइज अ सिंगल इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर व्हाइल फॉर्मुलेटिंग द स्ट्रेटजी, राइट। सो इसीलिए दिस स्वॉट इज नॉट द ओनली मैट्रिक्स दैट वी यूज इन मैचिंग स्ट्रेटजी।